जैसलमेर के बड़ाबाग रोड स्थित मेडिकल कॉलेज के पास आग लगने की सूचना से इलाके में हड़कंप मच गया। पेट्रोल पंप के नजदीक धुआं उठता देख इसकी सूचना जिला प्रशासन को दी गई। सूचना मिलते ही जिला कलेक्टर, पुलिस अधीक्षक समेत प्रशासन की पूरी टीम और मेडिकल स्टाफ मौके पर पहुंचे। फायर ब्रिगेड ने तत्परता दिखाते हुए आग पर पानी डालकर काबू पाया। लोगों ने राहत की सांस तब ली जब उन्हें बताया गया कि यह एक मॉक ड्रिल थी। हाल ही में हुए ब्लैकआउट के बाद प्रशासन द्वारा ऐसी मॉक ड्रिल्स लगातार करवाई जा रही हैं, ताकि आपात स्थिति में त्वरित कार्रवाई सुनिश्चित की जा सके। इस मॉक ड्रिल के तहत पेट्रोल पंप के पास टायर जलाकर स्थिति को वास्तविक रूप देने की कोशिश की गई थी। प्रशासन की तत्परता और समन्वय से हालात पूरी तरह कंट्रोल में रहे।